जी तो दोस्तों चेक करते हैं जी फिंच का बॉक्स। 3-4 दिन हो गए हैं, मैंने देखा नहीं है। उसके बाद चेक करते हैं जी क्या सूरत हाल है। माशाल्लाह जी अंडे तो काफ़ी नज़र आ रहे हैं। असल में इसने बहुत ही कोई हैवी नेस्टिंग की हुई है। माशाल्लाह से 7 अंडे दिए हुए हैं, जिसने 6 अंडे हैं जी। तो माशाल्लाह पिछली बार भी इसने 6 ही अंडे दिए थे, तो 5 बच्चे निकले थे जी। पाँचों के पाँचों बड़े भी किए हैं जी। तो चेक करें जी, इस बार भी इसने जी 6 ही अंडे दिए हुए हैं जी। चेक करें दोस्तों।